ऋग्वेद संहिता प्रथम मंडल 10वां सूक्त। हे शतकृतु सैकड़ों शुभ कर्म करने वाले इंद्र, गायक तेरे गुण वर्णन का स्तोत्र गाते हैं। पूजक पूजनीय तेरी पूजा करते हैं। बांस को जैसे ऊंचा उठाते हैं, उसी तरह ज्ञानी तुम्हें ऊंचा उठाते हैं। जैसे एक पर्वत शिखर से दूसरे पर्वत शिखर पर जाता है, वैसे जो बहुत कार्य पूर्ण करता है, इंद्र उसके उद्देश्य को जानता है और अपने दल के साथ उसके उद्देश्य की पूर्ति करने के लिए जाता है। हे इंद्र, केश वाले बलवान दोनों बाजुओं से रहने वाले दो घोड़े रथ में जोड़, और हे सोमपान करने वाले इंद्र, हमारी वाणियों से होने वाली स्तुति श्रवण करने के लिए आ। हे बसाने वाले साथी इंद्र, आ हमारी स्तुतियों का श्रवण कर, प्रशंसा कर, आनंद प्रकट कर, हमारे ज्ञान का और यज्ञ का संवर्धन कर। बहुत से शत्रुओं का निवारण करने वाले इंद्र के लिए इसके यश को बढ़ाने वाले स्तोत्र गाने चाहिए, जिससे ये समर्थ इंद्र हमारे पुत्रों में और मित्रों में मित्रता पूर्वक भाषण करे। उसके पास मित्रता के लिए हम जाते हैं, उसके पास धन के लिए, उसके पास उत्तम पराक्रम के लिए हम जाते हैं। वह समर्थ इंद्र धन देता हुआ हमारे सामर्थ्य की वृद्धि करता है। हे इंद्र, तेरे द्वारा दिया हुआ यशस्वी धन फैलने वाला और सहज प्राप्य है। पहाड़ के किले में रहने वाले इंद्र, गहुओं के बाड़े को हमारे लिए खुला कर और हमारे लिए धन का दान कर। हे इंद्र, शत्रु नाश करने के समय दोनों भू और द्युलोक तेरी महिमा को धारण नहीं कर सकते। तू स्वर्गीय जल पर विजय कर, गौओं को हमारे पास भेज। हे भक्तों की प्रार्थना सुनने वाले इंद्र, हमारी प्रार्थना भी सुन, हमारी स्तुति को अपने में धारण कर। इस मेरे स्तोत्र को तथा मेरे मित्र के स्तोत्र को भी अपने मन में धारण कर। तू बलवान है, ये हम जानते हैं। युद्धों में हमारी पुकार तू सुनता है। अति बलवान तेरे सहस्त्रों प्रकार के धन के साथ रहने वाले संरक्षण को हम तुझसे मांगते हैं। कुशिक पुत्र इंद्र, हमारे पास आ, आनंदित होकर सोमपान कर, नवीन आयु हमें दे, कर्म शक्ति हमें दे। इस ऋषि को सहस्त्र धनों से युक्त कर। हे स्तुति योग्य इंद्र, ये स्तुतियां चारों ओर से तुझे प्राप्त हो। अधिक आयु वाले तुझे ये स्तुतियां यशोवर्धक हो। तेरे द्वारा स्वीकार की गई ये स्तुतियां हमारा आनंद बढ़ाने वाली हो। भावार्थ, ये इंद्र अनेक बुद्धि सामर्थ्यों से युक्त है, अतः गायक लोग इस पूजनीय इंद्र की पूजा करते हैं। और जैसे बांस ऊंचा करके उस पर लगे झंडे को फहराते हैं, उसी प्रकार इस इंद्र को स्तोत्रों द्वारा ऊंचा करके सबको उसकी उच्चता दिखाते हैं। जब एक पर्वत से दूसरे पर्वत पर जाने वाला कवि इंद्र की प्रचंड कर्म शक्ति को साक्षात देखता है, तब उसके हृदय भाव को जानता हुआ वृष्टि करता इंद्र भी अपने साथियों के साथ उस कवि की सहायता के लिए दौड़ता है। हे सोमरस पीने वाले इंद्र, बड़ी अयाल वाले बलवान और पुष्ट दोनों घोड़ों को अपने रथ में जोड़, और उस पर बैठकर हमारे पास हमारे द्वारा की जाने वाली स्तुति सुनने के लिए आ। हे सबको बसाने वाले इंद्र,
हमारे समीप आ, हमारे स्तोत्रों की प्रशंसा कर, हमारे साथ आनंद से बोल और हमारे अंदर ज्ञान और कर्म की शक्ति बढ़ा। शत्रुओं का नाश करने वाले इंद्र के यश को बढ़ाने वाले स्तोत्र अवश्य गाने चाहिए, ताकि वह हमारे साथ सदा मैत्री करता हुआ प्रेम पूर्वक बोले। मित्रता, धन एवं श्रेष्ठ पराक्रम को प्राप्त करने के लिए उसी इंद्र के पास जाना चाहिए, क्योंकि वह शक्तिमान इंद्र ही हमें धन देने में समर्थ है। हे इंद्र, तेरे द्वारा दिया गया यश सर्वत्र फैलने वाला और आसानी से प्राप्त होने वाला है। तू हमें समृद्धशाली बना तथा गाय तथा अन्य संपत्तियों से संपन्न कर। शत्रु का नाश करने वाले इस वीर इंद्र का यश द्यो और पृथ्वी इन दोनों लोकों में भी नहीं समा सकता। आकाशीय जल प्रवाह अर्थात वर्षा पर भी इसी इंद्र का अधिकार है। उन जल प्रवाहों से ये सबको पुष्ट करता है। हे भक्तों की प्रार्थना सुनने वाले इंद्र, मेरी और मेरे मित्र की प्रार्थना ध्यान से सुन और उस पर मनन पूर्वक विचार कर। ये इंद्र अत्यंत बलवान है और युद्धों में अपने मित्रों की पुकार सुनकर उनकी रक्षा करता है। इसलिए लोग इस इंद्र से हजारों तरह के धन के साथ उसकी संरक्षण शक्ति भी मांगते हैं। हे इंद्र, हमारे पास आओ और आनंद से सोम रस का पान कर। नवीन उत्साहपूर्ण तारुण्य अवस्था हमें दे और मुझे सहस्त्रों सामर्थ्यों से युक्त ऋषि बना। हे स्तुति की योग्य इंद्र, हमारे द्वारा सब ओर से की गई ये स्तुतियां तेरी आयु की वृद्धि के साथ ही साथ तेरा यश भी बढ़ाने वाली हूँ, साथ ही हमारा भी आनंद बढ़ाने वाली हूँ।